देखिए इंजन में काफ़ी ज़्यादा साउंड आ रहा था, इंजन स्टार्ट करने के बाद काफ़ी ज़्यादा नॉइज़ हो रहा था दोस्तों। तो इसका ये देखिए टाइमिंग चेन कितना ज़्यादा लूज़ है, कितना ज़्यादा पले है, देख सकते हैं बहुत ज़्यादा पले हो गया है। और इतना लूज होने का कारण है कि इसका जो इसका जो पुश रड है, ये पुश रड जाम कर गया है। देखिए ये पुश रड जाम कर गया है और ये रड क्या करता है कि इसको इस टाइमिंग चेन को टाइट नहीं रख पा रहा, जिसमें कि टाइमिंग चेन काफ़ी ज़्यादा आवाज़ करती रहती है। इसके साथ ही इसका सारा जो रोलर बेरिंग होता है वो बिल्कुल डैमेज हो गया, घिस गया है। और ये भी देखिए नीचे का जो ऑयल पंप का स्पॉकेट होता है, ये भी पूरा इसका जो टीथ होता है वो ख़त्म हो गया। तो इसी वजह से काफ़ी ज़्यादा साउंड आती है। तो इसके लिए पूरा कंप्लीट चेंज करना होगा, टाइमिंग का किट लगाना होगा और ये टेंशनर लगाना होगा और पुश रड जो सेट होता है ये भी आपको लगाना पड़ेगा, तभी इंजन की आवाज़ फ्रेश हो पाएगी।